हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम कुलदीप कुमार है। मैं प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के अंतर्गत DSM एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में FTCP का छात्र हूँ। आज मैं आपको मदरबोर्ड में रैम इंस्टॉलेशन के बारे में बताऊंगा। जैसा कि आप देख रहे हैं दोस्तों कि हमारा मदरबोर्ड है। ये हमारे 2 रैम स्लॉट हैं जिसमें हम रैम को इंस्टॉल कर सकते हैं। ये हमारी DDR रैम है। इसका पूरा नाम डबल डाटा रेट रैंडम एक्सेस मेमोरी है। देखिए, ध्यान से देखिए दोस्तों, ये हमारा रैम में कट दिया हुआ है। इसी टाइप का कट हमारे रैम स्लॉट में है। हम रैम के इस कट को रैम स्लॉट के कट से मैच कर लेंगे, करके इस पे रख देंगे और हल्के से प्रेस करेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारे लोग ऑटोमेटिकली लग जाएंगे। ये हमारा रैम इंस्टॉल हो गई है। अगर हमें अपने प्रोसेसर की स्पीड को दुगना करना है तो इसी कैपेसिटी की रैम को हम दूसरे रैम स्लॉट में लगा सकते हैं, जिससे हमारे प्रोसेसर की स्पीड दुगनी हो जाएगी। जैसा कि दोस्तों, आज मैंने आपको मदरबोर्ड में रैम इंस्टॉलेशन के बारे में जानकारी दी है। मैं आशा करता हूँ कि मेरी वीडियो आपको पसंद आए, तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद। और मैं अपने माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस निःशुल्क शिक्षा का अवसर प्रदान किया। धन्यवाद।